पापा बाहर आओ। मैं तेरा पापा नहीं हूँ, चल अब निकल यहाँ से। मेरे पुलिस पापा जल्दी बाहर आओ। बेटा मैं तेरा पुलिस पापा नहीं, मैं तो डॉक्टर पापा हूँ। मेरे पुलिस पापा जल्दी बाहर आओ ना। पापा लगता है इसमें मेरे डॉक्टर पापा हैं। पापा जल्दी बाहर आओ ना। पापा मुझे पता है मेरे टकलू पापा इसी दरवाजे के पीछे हैं। पापा जल्दी बाहर आओ ना। क्या हुआ मेरे पापा? बेटा मैंने तो सिर्फ एक केला चोरी किया था।